वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल यात्री सुविधा में और मैं हूं प्रदीप कुमार। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि रेलवे ट्रैक के किनारे लगे बोर्ड पर TG का क्या मतलब है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अक्सर यात्रा करते समय हमें ट्रैक के किनारे लगे बोर्ड पर TG लिखा दिखाई देता है। दरअसल इसका मतलब है टर्मिनेशन ऑफ स्पीड रिस्ट्रिक्शन फॉर गुड्स। मतलब दोस्तों, ये बोर्ड मालगाड़ी के लिए यूज होता है या गुड ट्रेन्स के लिए यूज होता है। इस बोर्ड का मतलब है एंड ऑफ स्पीड लिमिट, या दोस्तों हिंदी में गति सीमा समाप्त। अगर दोस्तों सिंपली समझें तो इस बोर्ड का मतलब है कि यहाँ पर गति सीमा समाप्त हो गई है और अब ट्रेन ड्राइवर ट्रेन को सामान्य गति पर चला सकता है या ट्रेन की स्पीड को बढ़ा सकता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने जाना कि रेलवे ट्रैक के किनारे लगे बोर्ड पर TG का क्या मतलब है। आई होप कि दोस्तों आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस आपको यूं ही मिलते रहें। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।